दोस्तों आज हम इस ब्लूटूथ स्पीकर में एक छोटी सी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करेंगे। सबसे पहले आप वो प्रॉब्लम देख लीजिए। तो ये इसमें प्रॉब्लम है, इसके डायफ्राम को दबाकर वॉइस आ रही है लेकिन कट कट के। इसका जो स्पीकर होता है वो इसके अंदर होता है, वो डायफ्राम लगा हुआ है जिसमें हम अगर हल्का सा प्रेस करें तो साउंड कट कट के आ रही है, जैसे कि आपने अभी सुना। चलिए देखते हैं इसके अंदर ऐसा क्या प्रॉब्लम है। सोचने से तो लग रहा है स्पीकर का प्रॉब्लम है, फिर भी पता चलेगा। अब डिटेल्स यहाँ पर देखिए। और इस स्पीकर को खोलना इतना भी आसान नहीं था। मैंने वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड किया है, आप प्लेबैक स्पीड को घटाकर इस वीडियो को और धीरे देख सकते हैं। इस वीडियो को अगर मैं बहुत लंबा बनाता तो लगभग ये 15 से 20 मिनट का हो सकता था, इसलिए मैं छोटा सा वीडियो बना के आपको दिखाया। और वीडियो में जो फॉल्ट आप देख रहे हैं ना, फॉल्ट ऐसा था कि बिना कुछ करे इसका सॉल्यूशन हो गया। आप यहाँ पर डिटेल से देखिए। हालांकि यहाँ पर स्पीकर को मैंने पूरा खोल लिया है और इसके दो सेक्शन बटे हुए हैं। एक यहाँ पर कार्ड लगा हुआ है, नीचे स्पीकर का सेक्शन था। स्पीकर के कनेक्टर को मैंने हटा लिया है। इसके पीसीबी को हमने अच्छी तरह देखा तो इस पीसीबी में कोई ऐसा फॉल्ट देखने से तो नहीं मिला, कोई टूटा उटा तो नहीं था। फिर भी हमें यहाँ पर स्पीकर को अच्छी तरीके से देखना था क्योंकि डायफ्राम को दबा कर ही यहाँ पर साउंड आ रहा था। अभी यहाँ पर देखिए स्पीकर में कोई भी कनेक्टिविटी नहीं आ रही है। और यहाँ पर चलिए एक की हेल्प लेता हूँ मैं डायफ्राम को दबाने के लिए। पीछे से हाथ से एक बंदा डायफ्राम को दबा रहा है और जैसे डायफ्राम को दबा रहा है स्पीकर में कनेक्टिविटी आ रही है, यानी कि जो भी है इसके अंदर है, यानी कि डायफ्राम से एयर का प्रेशर लग रहा है और स्पीकर जो है दब रहा है। इसमें होता क्या है, बिल्कुल अंदर ये बिल्कुल लॉक होता है। एक साइड से डायफ्राम, एक साइड से स्पीकर। अंदर सिर्फ है ना एयर जाने के लिए भी इतनी जगह नहीं होती, पूरी तरीके से इसको लॉक किया होता है। और स्पीकर को खोलने के लिए भी यहाँ पर देखिए कितनी बड़ी मशक्कत मुझे करनी पड़ रही है। ये बहुत ही अजीबी टाइप का ब्लूटूथ मेरे सामने देखने में आया। खोलने में मुझे 15 मिनट लग गए थे। तो स्पीकर फाइनली यहाँ पर खुल चुका है और ये 2 स्क्रू बचे हुए हैं। और यहाँ पर सील स्पीकर की नीचे दी हुई है, आप यहाँ पर देखिए जैसे मैंने लास्ट स्क्रू में खोला था। अब यहाँ पर देखिए इसके अंदर देखिए बिल्कुल एक भी होल नहीं है ताकि एयर अंदर जा सके, इतना सा भी होल नहीं है। इसी वजह से बेस भी अच्छा बढ़ता है। तो पीछे से जब मैं डायफ्राम दबा रहा था तो स्पीकर का पर्दा भी उछल रहा था उस तरफ को। चलिए अब मैं इसकी कनेक्टिविटी चेक करता हूँ। तो जब मैं चेक करता हूँ बिल्कुल सही कंडीशन में स्पीकर निकल के यहाँ पर आ रहा है। देखिए स्पीकर की जो स्टेटस है, स्पीकर की जो स्थिति है बिल्कुल सही बता रहा है मल्टीमीटर से चेक करने पर। तो फॉल्ट ये कहाँ से आया मेरे अभी तक समझ में नहीं आया। आप लोग कृपया मुझे इतना बताइए कि आपके साथ भी कभी ये प्रॉब्लम हुई है। जब तक ये स्पीकर पैक था तब तक ये बिल्कुल डेड बता रहा था। जब मैंने इसे बाहर निकाला और चेक किया स्पीकर बिल्कुल सही बता रहा है। पता नहीं क्यों ऐसा फॉल्ट, कहीं अंदर एयर का कोई ऐसा प्रेशर तो नहीं लग रहा था जो स्पीकर को है ना स्पीकर के पर्दे को दबा रहा था। ये भी अभी तक मेरी समझ में नहीं आ पाया। फॉल्ट ऐसा था जो बिना कुछ किए ठीक हो गया। बस मैंने पूरा खोला और स्पीकर को चेक करा, बिल्कुल सही हो गया। तो ऐसा फॉल्ट कभी कभी जब आ जाता है तो दिमाग में लगता है कि यार ये ख़राब होगा वो ख़राब होगा, लेकिन ख़राब इसमें स्पीकर भी नहीं था। लेकिन स्टार्टिंग में जो मैंने बताया डायफ्राम को दबाकर ही यहाँ पर साउंड आ रहा था। फिर भी मैं एक बार जब खुला ही है तो स्पीकर्स के वायर में सोल्डरिंग करूँगा और ताकि ये जो प्रॉब्लम है ये बार बार ना आए। हालांकि सोल्डरिंग करने की ज़रूरत नहीं है, स्पीकर बिल्कुल सही बता रहा है। फिर भी एक होता ना मन में वहम हो जाता कहीं सोल्डरिंग लूज़ तो नहीं है, लूज़ भी नहीं थी। फिर भी हम सोल्डरिंग करेंगे और बिल्कुल इस स्पीकर को जैसे हमने खोला था बिल्कुल वैसे पैक करेंगे। तो एक बार मैं पैक करने से पहले इसको चेक करूँगा क्या अभी भी ये प्रॉब्लम है या फिर अभी सॉल्व होगी। तो हालांकि मैंने इसको चेक कर लिया था, चेक करने के बाद बिल्कुल सही बता रहा था। वॉइस डबिंग में बाद में कर रहा हूँ, लाइव डबिंग इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि सामने कस्टमर था, उसी के सामने ही रिपेयर कर रहा था मैं। तो कई केसेस में डबिंग में बहुत प्रॉब्लम्स आती है, बैकग्राउंड नॉइज आ जाता है, तो मैं बैकग्राउंड में सारी वॉइस हटा के तब मैंने यहाँ पर बोला है। तो यहाँ पर मैंने स्पीकर का कनेक्टर लगा लिया है और स्पीकर बिल्कुल चल पड़ रहा है, बिल्कुल धांसू तरीके से। एक सॉन्ग प्ले करके आपको सुनाना चाहूँगा इसी स्पीकर पे।
तो आपने यहाँ पर देखा सॉन्ग बिल्कुल सही तरीके से चल रहा है, कोई प्रॉब्लम अब नहीं है। लेकिन जब ये स्पीकर पैक था तब न जाने क्यों प्रॉब्लम कर रहा था। ये देखिए बिल्कुल क्लियर, हमने स्पीकर के पर्दे को भी दबाया, इसको हिला के भी देखा, छेड़ के भी देखा, अब कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। फाइनली जैसे हमने खोला था वैसे पैक कर लेते हैं। पैक करने में भी बिल्कुल वही सर दर्द, वही मशक्क़त, और देखिए किस तरीके से स्क्रू टेप के नीचे छिपाए हुए हैं, यानी कि स्टैंड के नीचे छिपाया हुआ है। एक बार तो कस्टमर को भी पता नहीं चल पाएगा कि खुलता कैसे। मैंने भी थोड़ा सोचा, और हालांकि बहुत सारे स्पीकर हमने रिपेयर करे हैं तो एक अंदाज़ा चल जाता है। हालांकि ये स्पीकर बहुत ही अजीब टाइप के फॉल्ट इसमें आया था और रिपेयर भी हो चुका है। आपके साथ भी हुआ हो तो कमेंट करके बताना। थैंक यू सो मच वॉचिंग।